अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय यूट्यूब चैनल एच रिपेयर स्टूडियो। तो फिर से आ चुके हैं एक न्यू वीडियो के साथ। ये एक फ्रांस का जो है ना 32 बोर ऑटोमेटिक पिस्टल है। तो जो मेरे चैनल पे नया है, जो मेरी इस वीडियो पे नया है, ठीक है, तो वीडियो को लाजमी लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो पे शेयर करें, वीडियो को दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें, ठीक है। और जो चैनल पे नया है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, ठीक है। बेल आइकन को ऑल पे कर दें, मेरी न्यू आने वाली वीडियो का आप लोग सब दोस्तों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये एक फ्रांस का 32 बोर पिस्टल है, ठीक है, ऑटोमेटिकली, जो सारा ख़राब हो चुका है, आप सब दोस्त देख रहे हैं। तो इसको खोलने का काम स्टार्ट हो चुका है। तो देखते हैं इसको किस तरह से रिपेयर किया जाता है और किस तरह से इसको जो है ना अपनी पुरानी हालत में लेके आएंगे और इसको चलाने के काबिल बनाएंगे, ठीक है। तो अभी ये चल नहीं सकता, बिल्कुल ही इसका जंग खा चुका है, इसका कोई भी हिस्सा पुर्जा, ठीक है ना, इसके जितने भी हिस्से हैं ना, कोई भी काम नहीं कर रहा, ठीक है। तो सारे जंग खा चुके हैं, तो इस वजह से ये कोई भी इसका हिस्सा काम नहीं कर रहा। तो देखते हैं इसको अच्छे तरीके से बना के, इस पे काम वगैरह करके, ठीक है, इसको पॉलिश वगैरह करके और इसको अच्छे तरीके से बना के लिक्विड में इसका जंग वगैरह ख़त्म करके और बिल्कुल ही तैयार करके इसको चलाने के काबिल बनाएंगे, ठीक है। तो देखते हैं किस तरह से ये जो है ना बन के तैयार हो के कैसा लगता है और कितना खूबसूरत लगता है। तो ये बहुत ही प्यारी चीज़ है, बहुत ही अच्छी चीज़ है, ठीक है। और जो है ना ऐसी मतलब कि जो है ना नायाब चीज़ें मुश्किलों से ही मिलती हैं, ठीक है। अभी ये नहीं बन रहा, तो ओल्ड है, तो अभी ये चीज़ नहीं आ रही है, ओल्ड है, पुराना है, ठीक है। तो ये चीज़ें अभी इस टाइम तो नहीं आ रही, बन नहीं रही हैं, तो ओल्ड चीज़ है ये काफ़ी, और बहुत ही अच्छी चीज़ है, नायाब चीज़ है। देखें किस तरह से ख़राब हो चुका है, जंग खा चुका है और इसको टुकड़ों में तब्दील किया जा रहा है। अब ये आहिस्ता आहिस्ता इस पे सारा काम होगा, अच्छे तरीके से इसको बनाया जाएगा। छोटे से छोटे हिस्से को देखें कितने बारीक तरीके से निकाला जा रहा है और हर एक चीज़ का अच्छे तरीके से ध्यान रखा जा रहा है कि कोई भी चीज़ इसकी ज़ाया ना हो, ख़राब ना हो, ठीक है। और इसको जो है ना कोई नुकसान ना हो और इसको अच्छे तरीके से बना के फिर से रीन्यू करके इसको इसकी अपनी असली हालत में लेके आएंगे, ठीक है। तो बने रहिएगा मेरे के साथ, वीडियो में लास्ट तक लाजमी बने रहिएगा, ठीक है ना। और देखते हैं किस तरह से ये तैयार होता है अच्छे तरीके से। और देखें अभी इसके ऊपर काम चल रहा है, तो फ़िलहाल तो इसको टुकड़ों में तब्दील किया जा रहा है। तो देखते हैं इसको किस तरह से इसके ऊपर जो जंग वगैरह है वो भी उतारा जा रहा है, ठीक है ना। और इस पे जो है ना चल रहा है अभी काम। तो काफ़ी चीज़ें इसकी अलग हो चुकी हैं, टुकड़ों में तब्दील हो चुकी हैं। अब इसके अंदर जो छोटी छोटी क्लिप्स हैं उनको निकाला जा रहा है। तो देखते हैं, लास्ट तक बने रहिएगा लाजमी मेरे साथ, तो किस तरह से इसको बनाया जाता है। यार वीडियो को लाजमी शेयर किया करें दोस्तों के साथ, लाजमी लाइक किया करें, ठीक है ना। और सब्सक्राइब चैनल को लाजमी करें, बेल आइकन को भी ऑल पे कर दिया करें। तो ऐसे है कि जो है ना आपको हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब दोस्तों को मिल जाएगा। तो ये जो शायद इसको गिल्ड किया जा रहा है, और ये इसका कोई हिस्सा बंद हो चुका था, ठीक है ना। इसमें कोई पिन वगैरह लगती है छोटी सी, तो वो जो है ना जंग खा के चपक गई थी इसके अंदर। तो अभी उसको भी निकाला अच्छे तरीके से, उसको जो है ना गिल्ड वगैरह किया है। तो ये चीज़ें जो है ना बाकी नहीं निकल रही थी, उसकी वजह से वो पिन नहीं निकल रही थी। तो उसको अभी जो है ना उस सुराख को मतलब कि उसको करके सुराख उसको ख़त्म करके उस पिन को, फिर ये सारी चीज़ें उसको वहाँ से निकाली। अभी ये देखें सारी ओके हो गई हैं। पानी लिक्विड अभी जो है ना मिक्स हो रहा है, तो इसके अंदर पाउडर भी डाला है लिक्विड के अंदर। तो ये कोई अभी इसको रखेंगे सारे, अभी स्प्रिंग वगैरह डाला है, ठीक है, दूसरे सारे सामान इसके अंदर डालें। अब इसको रख दिया है, कुछ टाइम के लिए इसको रख देंगे क्योंकि ये अपनी असली हालत में आ जाएंगे, ठीक है। इनके ऊपर अगर थोड़ा बहुत कोई जंग है या कोई मतलब कि मेल वगैरह है ना, तो वो ख़त्म हो जाएगी। और अभी देखें पिस्टल के हिस्से से बड़े हिस्से को जो है ना पॉलिश किया जा रहा है, ठीक है। पॉलिश इस वजह से करते हैं कि इसके ऊपर जो अगर जंग है ना तो वो ख़त्म हो जाए। और वो जंग क्या करता है ना कि इसका सारा मतलब कि ना इसकी जो लुक होती है ना उसको ख़राब कर देता है, ठीक है ना, इसकी चमक को ख़त्म कर देता है और कोई भी हिस्सा इसका काम नहीं करता है। तो अभी उस जंग को ख़त्म किया जा रहा है जिस तरह से ये बिल्कुल ही स्मूथ चले, ठीक है ना। और कहीं मतलब इसका घोड़ा वगैरह या इसका ट्रिगर वगैरह कहीं फंसे ना, ठीक है ना।
तो हर एक चीज़ को बारीक तरीके से देखें पॉलिश किया जा रहा है, चमक इसकी वापस लेके आने की कोशिश की जा रही है। तो किस तरह से देखें इसके ऊपर काम चल रहा है अभी, तो पॉलिश का काम शुरू है इसके ऊपर। देखें किस तरह से चमक वापस आ रही है पिस्टल के ऊपर। अभी तो इसमें बहुत काम रहता है, यह तो कुछ भी नहीं है, इसके ऊपर बहुत काम रहता है। अभी देखते हैं इसको किस तरह से बना के तैयार करते हैं भाई, ठीक है। देखें किस तरह से इसके ऊपर चमक आ चुकी है। इसका यार अंदर वाले हिस्सा जो है ना, वहाँ पे जंग काफ़ी मतलब कि था, मैंने देखा इस हिस्से में जो ऊपर वाला मतलब कि घोड़े का हिस्सा होता है ना ट्रिगर का जो, वो ट्रिगर बोल रहा हूँ, घोड़े का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, ठीक है ना, उसमें थोड़ा सा अंदर जंग था। ये अभी बाहर से पॉलिश हो रहा है, ठीक है। अब इसको अंदर से भी जो है ना पॉलिश करेंगे, मुझे लग रहा है कि इसको अंदर से भी पॉलिश किया जाएगा, क्योंकि इसके अंदर भी जंग है ना। तो बाहर का तो जंग चलो ख़त्म हो चुका है, अब शायद इसको अंदर से भी ठीक तरीके से, हाँ देखें इसको अच्छे तरीके से इसको अंदर से भी पॉलिश किया जा रहा है। हाँ, क्योंकि इसके अंदर भी जंग था ना, तो मुझे नज़र आया था, ठीक है ना। तो वो भी अभी निकाला जा रहा है, देखें किस तरह से, कितने बारीक तरीके से, ठीक है, उसको पॉलिश किया जा रहा है। यही बोल रहा था कि मैं इसको पॉलिश करेंगे लाजमी, क्योंकि वो काफ़ी चीज़ें इसके अंदर मतलब कि काफ़ी जगहों पे जो है ना जंग होता है, ठीक है ना। तो उसको अच्छे तरीके से पॉलिश किया जा रहा है। तो देखें बिल्कुल ही साफ़ हो चुका है भाई, चमक भी वापस आ चुकी है इसकी। अब इसकी पिस्टल का जो बड़ा हिस्सा था, ठीक है ना, जिसमें ट्रिगर वगैरह होता है, सब कुछ वो चीज़ें, मैगज़ीन वगैरह होता है इसकी, होती हैं, मतलब मैगज़ीन इसके अंदर होती है जिस जगह पे ना, उस जगह से भी जंग इसको निकाला जा रहा है। ये ट्रिगर के हिस्से से भी निकाला जा रहा है। तो अब ये फिर से मैगज़ीन वाला जो हिस्सा होता है ना, बैक साइड से, उधर से इसका जंग ख़त्म किया जा रहा है, नीचे वाले हिस्से से भी जंग, क्योंकि ये पॉलिश, वो जो बड़ी मशीन थी ना, वो बाहर से पॉलिश करती है, अंदर से वो पॉलिश नहीं करती, क्योंकि वो अंदर नहीं जा सकती ना। तो अंदर के लिए फिर ये अलहदा से ये छोटी सी गिरल रखी हुई है इन्होंने, जो अंदर भी पॉलिश करती है अच्छे तरीके से, ठीक है ना। अंदर से भी इसका जंग वगैरह ख़त्म करते हैं। अभी ये कपड़ा लगा रहे हैं इसको। कपड़ा लगाने का मकसद ये है कि जो है ना, इसके अंदर वो थोड़ी बहुत अंदर मतलब कि कचरा होता है ना छोटा सा, तो वो मतलब कि धूल की तरह होता है, ठीक है ना। पॉलिश करने के बाद वो धूल की तरह बन जाता है, तो वो कचरा हटाने की कोशिश की है इन्होंने, ठीक है। तो ये नाली है पिस्टल की, ठीक है, इसको अंदर से पॉलिश किया जा रहा है, इसको अच्छे तरीके से चमक दी जा रही है, ठीक है। इसके अंदर से देखिए कैसे मैल निकली है, ठीक है ना। इसको अभी अंदर से कपड़ा लगाया जा रहा है, तो कपड़े पे देखिए किस तरह से जो है ना ब्लैकनेस आ चुकी है। किस तरह से ये इसके ऊपर अभी देखें ये चमक रहा है, बिल्कुल ओके हो गया भाई। अब आ गई मैगज़ीन की बारी, तो मैगज़ीन को अंदर से पॉलिश किया जा रहा है अच्छे तरीके से। मैगज़ीन के अंदर अगर थोड़ी देखें, वो छोटा छोटा सा आप सब दोस्तों को नज़र आ रहा होगा, कचरा नीचे गिर रहा है, ये लिक्विड आ गया जिससे चीज़ें निकाली जा रही हैं। तो जो है ना, मुझे थोड़ी सी खांसी आ गई थी, इस वजह से मैं जो है ना बात नहीं कर पाया। तो ये जो है ना लिक्विड से भी निकाला जा रहा है, इसका एक मतलब छोटे छोटे जो पुर्जे थे ना, जो लिक्विड के अंदर डाले हुए थे, अब उनको निकाला जा रहा है, ठीक है ना। देखते हैं अब इनको अच्छे तरीके से वॉश किया जा रहा है, ठीक है, लिक्विड से निकाल के। अगर इसके ऊपर जंग था मिसाल की ना, या कोई मेल कचूल थी मिसाल, मिट्टी वगैरह थी, या और कचरा कोई भी था, वो उस लिक्विड में डाला था, तो वो निकल गया, सारा ख़त्म हो चुका है। अब इसको धोआ जा रहा है कि जो है ना, अगर थोड़ा बहुत अगर इसको कोई भी मतलब कि कचरा वगैरह चिपका हुआ है या जंग, वो भी नीचे गिर जाए इस लिक्विड के अंदर, और ये बिल्कुल ही फ्रेश हो जाए, और जो है ना अपनी असली ताकत पकड़ ले, और जो है ना पहले की तरह उसी हालत में वापस आ जाए जिस तरह से ये बन के आते थे, ठीक है ना। और रिन्यू मतलब कि अभी किया जा रहा है इसको, ठीक है, रिपेयर करके। और पहले जिस तरह से ये जो बन के आते थे, जिस तरह से इनकी ताकत बरकरार होती थी ना, और उसी ताकत को वापस बरकरार करने के लिए उनको फिर से वॉश किया जा रहा है, रिपेयर किया जा रहा है, अच्छे तरीके से इनको बनाया जा रहा है, ठीक है ना। तो अभी देखें पिस्टल के जो है ना सफाई का काम चल रहा है, ठीक है। तो देखें किस तरह से पिस्टल को भी सफाई की जा रही है, पिस्टल की भी हर जगह से बारीक तरीके से की जा रही है कि कोई भी हिस्सा रह ना जाए, अच्छे तरीके से इसको पॉलिश किया जा रहा है, इसको साफ़ किया जा रहा है, ठीक है। और इसकी चमक को वापस लेके आने की कोशिश की जा रही है, इसको अपनी असली हालत में लेके आने की कोशिश की जा रही है। तो काफ़ी देखें जो है ना इसको मतलब कि अच्छे तरीके से बना के तैयार कर चुके हैं इनको,
तो अभी कुछ हिस्से रहते हैं, उनको भी सफ़ा करना है अभी इसी लिक्विड के अंदर। तो देखें, ये एक दो चीज़ें रह गई हैं, बस ये साफ़ हो जाएंगी, तकरीबन जो है ना पिस्टल सारा तैयार हो जाएगा तकरीबन। बाकी थोड़ा बहुत ही इसका जो सिस्टम होगा वो रहता है। अभी ये कोई शायद लिक्विड है मेरे ख्याल में, ये शायद इनको मतलब कि ऑयल की तरह होता है शायद, ये कोई चमक के लिए है या किसी वजह से इसको लगाया जा रहा है, जिसकी मतलब कि जिसकी वजह से इसको जंग वगैरह मुझे जो लग रहा है ना हो फिर दोबारा से, ठीक है ना। और जैसे बंदे अपने पास इसको रखें तो इसको जंग वगैरह ना हो। तो यार ऐसी चीज़ों को लाजमी थोड़े थोड़े टाइम के बाद रिपेयर लाजमी किया करें खुद भी, ठीक है ना। तो ऐसी चीज़ों को अगर अपने पास रखते हैं, ठीक है, शौक के लिए, शौकिया अपने पास अगर कोई रखता है भाई, तो उसको थोड़े थोड़े के बाद, थोड़े थोड़े टाइम के बाद अच्छे तरीके से उसको जो है ना ऑयल वगैरह लगाएं, तेल वगैरह लगाएं, ठीक है, और उसको जो है ना अच्छे तरीके से बनाएं। अब शायद कलर का काम चल रहा है, तो इसको कलर करने का काम स्टार्ट हो चुका है, ये ब्लैक किया जा रहा है इनको, ठीक है। तो मैं ये बात कर रहा था कि भाई थोड़े थोड़े टाइम के बाद इनको अच्छे तरीके से रिपेयर करना लाजमी होता है, क्योंकि अगर रिपेयर नहीं करेंगे ना, इनको सफाई इनकी नहीं देंगे, इनको मतलब कि इनका ध्यान नहीं रखेंगे, तो ये ख़राब हो जाते हैं, ठीक है ना। तो फिर ये चलते भी नहीं हैं, हाँ, ठीक है ना। तो अल्लाह ना करे कभी इंसान के ऊपर बुरा बुरा वक्त आ जाता है, तो उस टाइम अगर ये आपका साथ नहीं देंगी ये चीज़ें, तो नुकसान ही होगा, ज़ाहिर सी बात है, ठीक है ना। तो अपनी प्रोटेक्शन के लिए बंदे बहुत सारे रखते हैं इन चीज़ों को, तो लाजमी इनका जिस तरह से देखे ना, बंदा अपना ध्यान रखता है, अपना ख्याल रखता है खाने पीने का, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। उसी तरह भाई इनका भी ध्यान रखना चाहिए, इन मतलब गन्स का भी ध्यान रखना चाहिए। ये आपको प्रोटेक्ट करती हैं, आपकी हिफाजत करती है, तो इन चीज़ों को भी लाजमी ध्यान में रखना चाहिए। तो इनको अच्छे तरीके से वॉश भी किया करें, ठीक है, मतलब कि इनको छोटे छोटे टुकड़ों में तब्दील करके अच्छे तरीके से इनको ऑयल वगैरह लगवा के, ठीक है, और हर एक पुर्जे का ध्यान रखा करें। देखें कोई इसका ऐसा कमज़ोर तो नहीं है, कोई इसका ऐसा मतलब कि ख़त्म तो नहीं हो चुका भाई, हो सकता है कमज़ोर हो जाए, हो सकता है ख़त्म हो जाए, तो उसको चेंज करवा लिया करें, ठीक है ना। तो तकरीबन इसको देखें, अभी जोड़ने का काम चल चुका है काफ़ी टाइम से, तो मैं कोई अलग मौजू पे बात कर रहा था, मतलब कि इसके जो है ना इसको अच्छे तरीके से रिपेयर करने के हवाले से। देखें इसका तकरीबन काफ़ी काम हो चुका है, ये अभी जो है ना बन के तैयार हो गया है। देखें किस तरह से अभी इसका घोड़ा भी काम कर रहा है, ट्रिगर काम कर रहा है अच्छे तरीके से ना। तो तकरीबन बहुत प्यारी चीज़ है, बहुत नायाब चीज़ है, हाथ में आ सकती है अच्छे तरीके से, और जो है ना इसको बंदा सही तरीके से पकड़ सकता है। छोटी सी चीज़ है, इतनी बड़ी मतलब हैवी नहीं है। तो मैगज़ीन का काम भी स्टार्ट हो चुका है, देखें मैगज़ीन को जोड़ने का भी काम चल रहा है अभी। यार वीडियो को लाजमी शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसका नोटिफिकेशन आने वाली वीडियो का आप सब दोस्तों को मिल जाएगा। और मेरी इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सब दोस्तों का थैंक यू सो मच। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, मुझे भी दुआओं में याद रखना, ठीक है। और जो है ना चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा।